दोस्तों, आज मैं तुम लोगों को एक चैलेंज देता हूं। अगर तुमने मेरे जैसे मैदा से फूल का डिजाइन बना लिया तो मैं तुम्हें मान जाऊंगा। नहीं तो तुम लोगों को अभी इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। लेकिन इससे आगे देखने से पहले मेरे बेटे, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। मैं तुम्हारी सारी इच्छाएं पूरी कर दूंगी, लेकिन तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। ये मेरे बेटे का चैनल है, इसलिए इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने 3 दोस्तों को शेयर कर दो। मैं तुम्हें वचन देती हूँ कि तुम्हारी सारी इच्छाएं पूरी करूंगी। देखा, मैंने बोला था ना कि नहीं बना पाओगे। चलो अब सीखने के लिए एक लाइक कर दो।